हेलो गाइस, आज हम बात कर रहे हैं रिस्वा सिरप की, जो कि डॉक्टर रेड्डी कंपनी के है और लेवोड्रोप्रोपिजाइन एंड क्लोरफेनिरामाइन इसमें कंटेन है। इसका नाम रिस्वा सिरप है और ये आपको इजीली कहीं पे मिल जाएगा। कफ़ के लिए सबसे बेस्ट सिरप है। इसका प्राइस भी 144 है। आपको इजीली आपको किसी भी मेडिकल में मिल जाएगा। सिरप में सबसे बेस्ट है कफ़ के लिए और नॉन ड्राउजीनेस सिरप है। इसमें आपको पीने के बाद नींद भी नहीं आएगा और इसका कंपनी भी सबसे बेस्ट है, डॉक्टर रेड्डी कंपनी का है और ये शुगर फ्री है। आप ले सकते हो इजीली आपको, और इसमें आप कंटेन भी देख सकते हो। इसमें इजीली कंटेन भी आपको दिख रहा होगा और ये